पाकिस्तानी वीरों सलाम सत श्री अकाल। मैं आ जगरूप सिंह जरखड़ चढ़दे पंजाब तो जो असी जरखड़ हॉकी अकेडमी रन कर रहे हैं। तो सब तो पहला तो जरखड़ हॉकी अकेडमी वालों मैं तुहानू दुआ सलाम करदा सारे खिडारियों वालों। और असी चढ़दे पंजाब वाले तुहाडे ऋणी हाँ कि तुसी बाबा गुरु नानक देव जी के नाम से जो हॉकी अकेडमी स्टार्ट की है, इस उपराले की जिन्नी भी शलाघा की जाए बेनतियां प्रवान करियो। हाँ, जिस दिन असी मेरे बड़ी मन की तमन्ना वा क्योंकि असी चाहते भी ननकाना साहब आइए, अभी तो यह भी चाहते कि असी एक टीम के रूप के आइए, बच्चों की टीम लैके आइए, तुहाडे नाल मैच खेडीए। तो और तुहानू मैं जरूर इनवाइट करदा कि असी जरखड़ स्पोर्ट्स फैसटीवल जिहड़ा करवा रहे हैं वो इस साल 8, 9, 10 दसंबर को मेन स्पोर्ट्स फैसटीवल होएगा। अगर तुम पार्टिसिपेट करना चाहते हो तो उस जो संबंधित लड़ींदे डॉकूमेंट ने वो असी भेज देंगे। अगर पाकिस्तान की हॉकी टीम